गो। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? खैरियत से हैं? एक बड़ी अच्छी नसीहत के साथ, मेरी अपनी रियल लाइफ स्टोरी के साथ मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं आपकी मोटिवेशन के लिए। अच्छा जी, कुछ सालों पहले मैं एक मल्टीनेशनल में कॉर्पोरेट ट्रेनिंग करने गया IFRS की। तो जब मैं वहां पहुंचा, अच्छा मैं कंपनी का नाम नहीं लूंगा ना, वो रेलिवेंट है हमारे लिए, सुनिए, हमें तो मकसद है अच्छा आइडिया नसीहत लेनी है। तो जब मैं वहां पहुंचा तो वहां के काफी सारे डायरेक्टर्स, अकाउंटेंट सब आगे बैठ गए, लेकिन एक ग्रुप CFO कभी आके नहीं बैठता था। तो मैं उनसे हमेशा पूछता था कि यार वो बड़े साहब क्यों नहीं आते? तो वो कहते थे यार ये बहुत बड़े लेवल की शख्सियत है और वो बड़ी बारहोब शख्सियत है और बाकायदा उस कंपनी के फॉरेन ऑपरेशन भी थे, तो वो बंदा डायरेक्ट गोरों से भी कनेक्टेड होता था, बड़ी बारहोब। और इतनी बारहोब शख्सियत थी वो कि बड़े बड़े डायरेक्टर्स उसके रूम में जाते हुए डरते थे, बोलता है यार अगर कोई गलती होती है बंदा एकदम झाड़ देता है, ऐसी पर्सनैलिटी थी। लेकिन वो सब एक बात कहते थे, बोला ये जो बड़ा बंदा है ना ग्रुप CFO, ये एक बंदे से सेट है और ये अपने कॉफी वाले से सेट है। और आपको पता है वो क्या कहानी थी? वो अपने उस कॉफी वाले को, जिस प्रीवियस कंपनी में काम कर रहा था ना CFO, अपने साथ लेकर आया इस कंपनी में, इस मल्टीनेशनल में, और इसने इस कॉफी मेकर को, कॉफी बनाने वाले बंदे को, बाबे को, कंपनी का सीनियर मैनेजर बना दिया था। सीनियर मैनेजर, जरा सोचे, कॉफी वाले को सीनियर मैनेजर बना दिया। पहली बात ये समझ लें ऑडियंस, सीनियर मैनेजर होता क्या, एक बड़ी पोस्ट होती है। यानी मैं अकाउंटेंट्स के लिए बता रहा हूं कि चार्टर्ड अकाउंटेंट वाले जो स्टूडेंट्स हैं, जब वो पहली बार फर्म ज्वाइन करते हैं, इंडस्ट्री ज्वाइन करते हैं, तो पहले वो ट्रेनी होते हैं, फिर कुछ अरसे बाद ट्रेनी से असिस्टेंट सुपरवाइजर, फिर सुपरवाइजर, फिर सेमी सीनियर, फिर सीनियर सुपरवाइजर, फिर असिस्टेंट मैनेजर, फिर मैनेजर, फिर सीनियर मैनेजर। यानी और मल्टीनेशनल का सीनियर मैनेजर तो बहुत बड़ा आदमी होता है। तो सोचो वो कॉफी वाला सीनियर मैनेजर बन गया, जरा सोचें। तो अब इस स्टोरी में कुछ लेसन है हमारे लिए। पहला लेसन ये है कि जो भी काम करें दिल से करें। यानी वो इतना दिल से काम कर रहा था वो कॉफी वाला कि उसने उस बंदे के दिल में जगह बना ली जिसके दिल में बड़े बड़े डायरेक्टर्स जिससे बात करते हुए डरते थे। तो जो काम भी करें, इवन पान शॉप कर रहे हैं, दिल से काम करें आप, एक ना एक दिन वो भी बोलेगी आपकी पान शॉप। नंबर 2, और से सुनिएगा, सेकेंड पॉइंट, किसी भी काम को छोटा मत लें। कोई काम छोटा नहीं होता। यानी आप खैर की काम करते रहें, कोई ना एक दिन रिटर्न मिलेगा। मेरा कजन एक बात बोलता है कि आप बीज डालते रहें, डिफरेंट जगहों में बीज डालते रहें, कभी ना कभी तो दरख्त उगता है यार, और उसका उगा दरख्त यार। और तीसरी बात, एंड वेरी इंपॉर्टेंट, रिलेशनशिप यानी उस बंदे का रिलेशनशिप कैसा होगा, आप रिलेशनशिप पे काम करें। यानी मैं अक्सर कहता हूं कि हम लोग कई बार टीचर थके होते हैं, रात के 12 बजे भी मैसेज का रिप्लाई करते हैं, उसकी भी वर्थ है, उससे भी सामने वाले के दिल में जगह बनती है। आप कहीं कमेंट करते हैं, किसी को कॉन्ग्रेचुलेशंस करते हैं, किसी को हैप्पी बर्थडे करते हैं, कोई भी आप एक विश करते हैं, तो विद रिस्पेक्ट टू टाइम उसका रिटर्न जरूर मिलता है। तो किसी चीज को छोटा मत लें और मेहनत करे जाएं। आई होप आपको ये बात समझ में आई होगी। थैंक यू, अल्लाह हाफिज।